और इस वक्त जो बड़ी खबर आ रही है आपको सीधा लिए चलते हैं महिला आयोग, क्योंकि इस वक्त सोमनाथ भारती आम आदमी पार्टी के विधायक, उनकी पत्नी साथ मौजूद हैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर। I'll get justice in due course of time. But मुझे नहीं पता था कि ये पूरा नेशन वाइड इतना वो हो जाएगा एंड देन ही विल गो टू चेन्नई एंड फ्रॉम देयर ही विल टेल दैट पोर्शन, वो वहां के सारे पॉपुलेशन को बोलेंगे कि 5 साल तक हमारा कोई रिश्ता ही नहीं था। नहीं, मुझे एक सवाल, नीति का सवाल है, केजरीवाल जी से पूछना है कि वो अब कहां है, इनको क्यों नहीं उन्होंने अपने पास बुलाया, कुमार के सामने बात में विश्वास, कुमार विश्वास के बारे में तो उन्होंने बहुत जोरों से कहा था हमारी घरों को बख्श दो, ये उनका ही घर है, ये उनका घर। I expected that actually, you know, I expected that he will give me a chance to explain my side of the story and then I'll show him the proof. Sir, now you decide and tell me, am I not supposed to get my own freedom and can I not claim my freedom from an abusive husband? What else am I asking for? I'm not asking, I'm saying I want to be out from this abusive marriage. I have requested him time and time again for ending this thing. He's not doing it. I don't know why. But somehow, I don't know what is going inside his head, but he's keeping it on. He's stretching it on. And I cannot take it anymore. I cannot take it anymore. I have all documentary evidence. I will share it with you. I would have electronic evidence also, which in due course of time, give me some time to collate it. Because I am all alone. There's nobody helping me. And to collate this thing, taking care of 2 children and managing this thing, It is taking a toll on me and I have to, I'll do it, give me a couple of days time and I'll share everything with you. But isn't it shameful that after being married with him for 5 years, having 2 kids with him, and then the onus is on me that I have to prove that I have a 5-year-old relationship with him? It's so difficult. Then what is the wife is supposed to have? She will have to prove that she has a relationship with her husband? मेरी इतनी औकात हो गई है अभी कि अभी मेरे बच्चों की डिग्निटी के लिए, मेरे डिग्निटी के लिए मुझे प्रूफ करना पड़ेगा कि मेरे हस्बैंड के साथ मेरे 5 साल का रिलेशनशिप है और वो मैं करूंगी, वो मैं करूंगी। आई विल गिव यू गाइस ऑल द प्रूफ। हैज देयर बीन एनी सॉर्ट ऑफ कांटेक्ट आफ्टर यू एक्चुअली केम आउट इन द पब्लिक? यस, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। सी, देयर हैज बीन नो कांटेक्ट मेड बाय हिम आफ्टर द लास्ट अब्यूज व्हिच वाज ऑन द 28th मे अर्ली मॉर्निंग and till that day to 10th of June when I approached Mrs. Barkha Singh ma'am and she helped me. So immediately I got out from a lady was helping me, or the counselor was helping me, you know. She was helping me because I was absolutely overwhelmed. All the media people came and this was the first time I thought I left my daughter at home. She was running 103 temperature. I thought I need to finish this thing. I'll go and give complaint to ma'am. I'll go back in 2 hours time and give her another dose of Flucy. मुझे नहीं पता था कि ये रात तक 12 बजे मुझे मेरी बेटी को देखने को मिलेगा। मैंने सोचा था मैं आके कंप्लेन देके निकल जाऊंगी। मैंने किसी मीडिया को कांटेक्ट किया, मुझे मेरे साथ, आई हैव नो कांटेक्ट, आई एम अ वेरी सिंपल वुमन, आई डोंट नो एनीबॉडी एनीवेयर। आप विधायक सोमनाथ भारती की पत्नी लिपिका ने अपने पति के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करके संगीन आरोप लगाए हैं। उनका कहना है कि उन्हें धमकाने के लिए भी फोन कॉल आ रहे हैं, लगातार एसएमएस आ रहे हैं सोमनाथ भारती के। उनका यह भी कहना है कि मेरे मकान मालिक को भी मेरे खिलाफ भड़काने की कोशिशें हो रही हैं। उन्होंने सोमनाथ से अलग होने की एक बार फिर से दरख्वास्त की है कि वो सेपरेशन चाहती हैं, शादी से निकलना चाहती हैं। बट मैंने रिप्लाई नहीं किया। उन्होंने कैसे एफिडेविट भरा मेरे इंफॉर्मेशन के बगैर? सो दैट इज अनदर क्वेश्चन यू शुड आस्क हिम एंड ही हैज सबमिटेड सम रॉन्ग इंफॉर्मेशन इन हिज एफिडेविट अबाउट माय थिंग दैट इज मैनिपुलेटेड विदाउट माय कॉन्फिडेंस। लाइक व्हाट? Like he has given wrong information about my bank balance, which he couldn't manipulate with the respective bank. Like he has given wrong information about my home loan. So whatever information, see, he had my details. And there are various things I might tell you. एक बार आपको सीधा दोबारा लिए चलते हैं। सोमनाथ भारती की पत्नी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। The Vasant Kush police station has all the details because I have dialed 100 from there that respective day. The date is there in my
complaint to the police. So this is not I'm fabricating. I have validated it with a complaint with a 100 which I made to the police station, Wasankunj police station. And Mr. Bharti that day, in front of the public, the police, he came to beat me up also personally, in public. And only because of the intervention of the constable who was there and my other public who was there, I was saved. He tried to beat me up in 2011, October, October 14. He tried to beat me up in front of the police personnel and the public who was over there. So you can go to police station in Wasankunj and authenticate the details. I'm not fabricating this. This is an आप विधायक सोमनाथ भारती की पत्नी लिपिका ने अपने पति के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करके संगीन आरोप लगाए हैं। उनका कहना है कि उन्हें धमकाने के लिए अब भी फोन कॉल आ रहे हैं। उनका यह भी कहना है कि मेरे मकान मालिक को भी मेरे खिलाफ भड़काने की कोशिशें हो रही हैं। उन्होंने सोमनाथ से अलग होने की ख्वाहिश भी जताई है। आप लोग डिसाइड करें। मैं आल्सो आपको थर्ड प्रेगनेंसी फोर्सिबली टर्मिनेट करने के लिए बोला। सी आई विल नॉट से फोर्सिबली इट हैपेंड ओके बिकॉज से आई विल नॉट गो इनटू डिटेल्स एंड देन ही वाज वेरी टायर्ड एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम एंड ही सेड नो पॉइंट वी हैव टू चिल्ड्रन ऑलरेडी सो आई सेड कम अलोंग विद मी आई एम टू वीक प्लीज हेल्प मी ही रिफ्यूज्ड दैट वाज अ मेंटल ट्रॉमा I'm not saying he has forced me, but the mental trauma I've gone through, going there on and later the next day in the paper I'm seeing that he's flying a kite somewhere. So flying a kite is more important than going along with your wife to help her going through that. See, it's a pain for any woman. It's a big pain and I was going through it all along. So it's a, imagine the mental stress, the mental torture he has given me. And the next day when I saw that he was flying a kite, I was devastated. I didn't expect it this far. And then the impression which he gave me that I cannot come. Please understand that I'm working. I've just come into this office. I'm the law minister. The law minister. I have too much work. You are nobody. You can't even understand the amount of work which I'm having. So, can't come. So, thank you. तो इससे पहले भी महिला आयोग से मिली थी तब भी उनका कहना था कि मैं पुलिस में नहीं गई हूं लेकिन मुझे डोमेस्टिक वायलेंस मेरे साथ हुआ है मुझे प्रताड़ित किया गया है और बिल्कुल ना मेरा और मेरे बच्चों का ख्याल रखा गया मैं शादी से अलग होना चाहती हूं लेकिन उसके बाद आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है सोमनाथ भारती की पत्नी ने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए रो भी पड़ी उनका ये कहना था कि मुझे प्रताड़ित अब भी किया जा रहा है मुझे धमकियां दी जा रही हैं SMS से धमकी दी जा रही है जिस मकान में मैं रहती हूँ उस मकान मालिक को भी मेरे खिलाफ धमकाया गया है और यहां तक मुझे कहा गया है जब पिछली बार जब मैं मिली थी शिकायत लेकर कि क्या तुम बीजेपी ज्वाइन कर रही हो 2011 को उन्होंने जिक्र किया कि सोमनाथ की मां ने मुझे घर से निकलवाया था उसके बाद कभी उन्होंने मेरी केयर नहीं की और कह रही है कि आज अब मुझे इस शादी से अंत चाहिए मेरे खिलाफ अपशब्दों का इस्तेमाल किया जाता है तो लिपिका मित्रा ने यह भी कहा कि उसके मामले को जानबूझ के इतना बड़ा बनाया गया उन्होंने सवाल किया कि क्या शादी के 5 साल बाद उन्हें इस बात को साबित करने की जरूरत है कि सोमनाथ भारती उनके पति हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा कैसे मैंने नहीं सोचा था इस तरीके से इट विल स्नोबॉल इनटू सच अ बिग थिंग आई थॉट आई विल गिव माय कंप्लेंट टू मैम एंड देन द प्रोसीजर विल फ्लो एंड आई विल गेट जस्टिस इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम बट मुझे नहीं पता था कि ये पूरे नेशन वाइड इतना वो हो जाएगा एंड देन ही विल गो टू चेन्नई एंड फ्रॉम देयर ही विल टेल दैट पोर्शन वो वहाँ के सारे पॉपुलेशन को बोलेंगे कि 5 साल तक हमारा कोई रिश्ता ही नहीं था आई एक्सपेक्टेड दैट ही विल गिव मी अ चांस टू एक्सप्लेन माई साइड ऑफ द स्टोरी एंड देन आई शो हिम द प्रूफ सर नाउ यू डिसाइड एंड टेल मी एम आई नॉट सपोज टू गेट माई ओन फ्रीडम एंड कैन आई नॉट क्लेम माई फ्रीडम फ्रॉम माई अब्यूजिव हस्बैंड वॉट एल्स एम आई आस्किंग फॉर I'm not asking, I'm saying I want to be out from this abusive marriage. I have requested him time and time again for ending this thing. He's not doing it. I don't know why. But somehow, I don't know what is going inside his head. But he's keeping it on. He's stretching it on. And I cannot take it anymore. लिपिका ने यह भी कहा कि दिल्ली महिला आयोग में शिकायत के बाद उनके पति सोमनाथ भारती ने उन्हें SMS भेजा और उनसे यह पूछा कि क्या तुम बीजेपी के लिए काम कर रही हो इतने ही नहीं यह भी कहा कि क्या तुम बहकावे में ऐसा कर रही हो
Immediately I got out from ma'am's office. The counselor was escorting me to the police headquarters. In front of her, I got an SMS from my husband that, have you written to the National Commission of Women? And I replied, I said, yes. It's in record. I have shown her the SMS. And then he said, are you crazy? Please pick up the phone. I need to talk. I avoided the calls. And since that day, he is sending me all SMSs claiming that his love for me, which has suddenly come out, his concern for the children, which he never had. And he's trying to tell me that, Bapi, are you working for, my pet name is Bapi, I'm sorry. So he said, are you working for BJP? He said, is the police instigating you? No. I live in a society, it's been guarded by the police, the guard guy is there, they know who comes to meet me. And I am there at home, I go to office, I come back. And now this day I'm not going to office, I've told my boss, can I please work from home? It's because of this mess and they're all supportive to me. तो लिपिका का ये भी आरोप है कि शिकायत के बाद से उन्हें परेशान किया जा रहा है, उनके घर पर अलग अलग लोग आ रहे हैं जो किसी बहाने से उनसे बात करना चाहते हैं। लिपिका कहना है कि लोग उनके पति सोमनाथ भारती के कहने पर ही उनके घर पर आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं ऐसे नहीं, मेरे पास कई सबूत हैं और इस मामले को मैं खुद बड़ा नहीं करना चाहती थी, लेकिन इस मामले पर बड़ा किया गया और यहां तक निशाना साधा गया कि मुझे क्या मुख्यमंत्री केजरीवाल नहीं बुला सकते थे कि एक बार वो भी बुला सकते थे कि मेरा पक्ष जानने के लिए, क्योंकि बहुत बिना किसी ने मेरा पक्ष सुने इस बात को खारिज कर दिया और इस शादी से मैं बाहर निकलना चाहती हूं, मुझे काफी प्रताड़ित किया गया है। उनका कि मुझे अब भी धमकियां मिल रही हैं, मुझे कई तरीके के SMS आ रहे हैं, मकान मालिक को भी धमकाया गया है। उन्होंने कहा कि ये सिर्फ ऐसे नहीं कह रही, मेरे पास काफी इसके सबूत भी हैं। तो दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष बरखा सिंह का यह कहना है कि इस मुद्दे पर क्यों अरविंद केजरीवाल चुप हैं, क्यों नहीं वो लिपिका से मिले और उन्हें परेशान होने से बचाया, इनको क्यों नहीं उन्होंने अपने पास बुलाया? कुमार के साम बात में विश्वास, कुमार विश्वास के बारे में तो उन्होंने बहुत जोरों से कहा था हमारी घरों को बख्श दो, ये उनका ही घर है।